إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس حضرات ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ آل عمران کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ اِن یمسسکم قرح فقد مس القوم قرح مثلہ اگر آج تمہیں زخم لاحق ہوئے ہیں تو تمہاری مخالف قوم کو بھی اس جیسے زخم لاحق ہو چکے ہیں وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ اور ہم ان دنوں کو لوگوں کے درمیان عدلتے بدلتے رہتے ہیں یہ آیت دراصل غزوہ احد کے سیاق میں آئی ہے غزوہ احد میں آپ جانتے ہیں مسلمانوں کا بڑا نقصان ہوا تھا مسلمان جیتنے کے بعد یہ بازی مسلمانوں کے ہاتھ سے نکل گئی تھی تو مسلمان نفسیاتی اعتبار سے مغلوب ہو گئے تھے مرعوب ہو گئے تھے ذرا خوف زدہ ہو گئے تھے تو حوصلہ دیتے ہوئے اور ان کی ہمت کو بڑھاتے ہوئے آیت نازل ہوئی کہ اگر احد میں تمہیں زخم لاحق ہوئے ہیں تمہارا نقصان ہوا ہے تو بدر کو دیکھ لو کہ بدر میں اسی جیسا نقصان تمہاری مخالف قوم کا بھی ہوا ہے اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے ایک قانون بیان کیا کہ وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ کہ ہم ان ایام کو لوگوں کے درمیان ان حالات کو لوگوں کے درمیان عدلتے بدلتے رہتے ہیں مطلب یہ ہے کہ دنیا میں کوئی بھی قوم ہمیشہ یہ ایک حالت میں نہیں رہتی اللہ رب العزت قوموں کے حالات کو بدلتے رہتا ہے قوموں کے ایام کو بدلتے رہتا ہے قوموں کی پوزیشن کو بدلتے رہتا ہے کبھی کوئی قوم غالب آتی ہے کبھی وہی مغلوب ہو جاتی ہے کبھی کوئی قوم حاکم رہتی ہے پھر کبھی وہی محکوم ہو جاتی ہے کبھی کوئی قوم طاقتور ہوتی ہے پھر وہی کمزور ہو جاتی ہے کبھی کوئی قوم عروج کی منزلیں طے کرتی ہے پھر وہی زوال سے دوچار ہو جاتی ہے کبھی کوئی قوم ترقی کی منازل طے کرتی ہے ترقی کے مراحل طے کرتی ہے پھر دیکھتے ہی دیکھتے تنزلی کا شکار ہو جاتی ہے اللہ فرما رہا ہے کہ یہ اللہ کا قانون ہے اس زمین پر کہ مسلمان ہو کہ غیر مسلم کسی بھی قوم کے حالات ہمیشہ ایک جیسے نہیں رہتے اللہ حالات کو بدلتے رہتا ہے قومیں جس طرح اپنی صلاحیتیں اپنے اندر پیدا کرتی ہیں یا صلاحیتیں گم کرتی ہیں کھوتی ہیں اسی اعتبار سے قوموں کے حالات بھی اللہ تبارک و تعالی بدلتے رہتا ہے حضرات دیکھیں گے اس وقت ہمارا ملک ہندوستان جن حالات سے دوچار ہے ان حالات نے ملک کے ہر باشعور فرد کو فکر مند کر رکھا ہے فرقہ پرستی سر چڑھ کر بول رہی ہے بابری مسجد کو کھونے کے بعد بابری مسجد ڈھانے والے مجرموں کی برات کے بعد ہندوستان اور بھارت کا مسلمان مایوس سا ہو چکا ہے نا امید ہو چکا ہے
और अगर मुस्तकबिल के हवाले से मुस्तकबिल को लेकर जब हम देखते हैं सोचते हैं मौजूदा हालात के तनाजुर में, तो मुस्तकबिल को लेकर हमें हमारी आंखों के सामने अंधेरा ही अंधेरा नजर आता है। अगर इसी एहसास से कमतरी में फर्ज करें हम जीते रहे तो फिर याद रखिए कि मुस्तकबिल में कौमी सतह पर हमारा वजूद खतरे में पड़ जाएगा और हम इस मुल्क में कुछ करने के काबिल नहीं रहेंगे, सर उठाकर जीने के काबिल नहीं रहेंगे। इसलिए याद रखना, हालात जितने भी खराब क्यों ना हो जाएं, हालात कितने भी नाजुक क्यों ना हो जाएं, हवाएं कितनी हम मुखालिफ सिमत में क्यों ना चलनी लगें, हम कितने दबाव और प्रेशर में क्यों ना आए, हमें यह सबक नहीं भूलना चाहिए कि तारीख में हम पर यानी उम्मत मुस्लिमा पर सैकड़ों बार ऐसे हालात आ चुके हैं और इससे कठिन हालात गुजर चुके हैं, इससे कठिन मराहिल से यह उम्मत गुजर चुकी है। अंदरूनी चैलेंजेस बैरूनी चैलेंजेस का खूब खूब इस उम्मत ने मुकाबला किया है, लेकिन हर बार अल्लाह की तौफीक से अल्लाह की मदद से गिरने के बाद संभलने की जो ताकत इस उम्मत में है, दबने के बाद उभरने की जो सलाहियत इस उम्मत में है, दुनिया की किसी कौम के पास नहीं, दुनिया की किसी उम्मत के पास नहीं। इकबाल ने कहा, जहां में अहले ईमान सूरत खुर्शीद जीते हैं, जहां में अहले ईमान सूरत खुर्शीद जीते हैं, इधर डूबे उधर निकले, उधर डूबे इधर निकले। हजरात, हमें हालात का रोना रोना नहीं है, हालात से मायूस होना नहीं है, हालात को लेकर दबाव में आना नहीं है, हालात की वजह से परेशान होना नहीं है, हालात को लेकर हमें प्रेशर में आना नहीं है। इन मुश्किल तरीन हालात में भी हमें रोशन मुस्तकबिल के सिलसिले में सोचना है, इन चैलेंजेस भरे हालात में भी हमें रोशन मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी करनी है, इन मुश्किल हालात में भी हमें रोशन मुस्तकबिल के ख्वाब देखने हैं। ये रोशन मुस्तकबिल के जो ख्वाब हम देखेंगे, ये रोशन मुस्तकबिल की जो मनसूबाबंदी हम करेंगे, यही हमारे अंदर हिम्मत पैदा करेगी, यही ख्वाब हमें जगाए रखेंगे, यही ख्वाब हमारी जिंदगियों में कौमी जिंदगी में उम्मीद की किरण पैदा करेंगे और यही ख्वाब रोशन मुस्तकबिल के जो हम देखेंगे हमारी जिंदगी में रफ्तार पैदा करेंगे। मायूस होना नहीं, याद रखिए, प्यारे नबी की जिंदगी का बहुत बड़ा सबक है ये। सीरत तैयबा को अगर गहराई से पढ़ें हम, गहराई से मुताला करेंगे आप, बताओ मक्की जिंदगी के जो चैलेंजेस भरे हालात थे, फिर मदीना आने के बाद भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाज़ औक़ात बड़े बड़े चैलेंजेस पेश आए। आप देखिए, प्यारे नबी मुश्किल तरीन मराहिल से गुजर रहे होते, बड़े बड़े चैलेंजेस से गुजर रहे होते और बिल्कुल उन्हीं कठिन मराहिल में, मुश्किल अय्याम में, मुश्किल मरहलों में आसमान से आने वाली वही रोशन मुस्तकबिल की बशारतें सुना रही होती और प्यारे नबी और सहाबा मुश्किलात में घिरे रहने के बावजूद रोशन मुस्तकबिल के ख्वाब देखते रहते। ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का बहुत बड़ा सबक है उम्मत की हर नस्ल के लिए कि जब भी मुश्किल हालात में घिरोगे मायूस नहीं होना, इन मुश्किल हालात में रोशन मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी करते रहना, रोशन मुस्तकबिल के ख्वाब देखते रहना और यही ख्वाब तुम्हें और यही मंसूबे तुम्हें मुश्किल हालात से निकालेंगे, तुम्हें एक बाहिम्मत और एक बहादुर कौम की हैसियत से इस कुर्रे अर्जी पर अपना रोल अदा करने पर यही हालात मजबूर कर देंगे और मौके फराहम करेंगे। अल्लाहु अकबर। खंदक का मौका है, 10-10 सहाबा की टीम खंदक की खुदाई कर रही है, भूखे हैं सब, पेट पर पत्थर बंधे हुए हैं, ऐसे में एक चट्टान आ जाती है, सहाबा से फोड़ी नहीं जाती है। प्यारे नबी के पास आके शिकायत करते हैं कि मुश्किल चट्टान आई है, फूट नहीं रही है। प्यारे नबी तशरीफ ले गए, कुल्हाड़ी मारी, चट्टान के टुकड़े हुए, नूर निकला, रोशनी निकली। आपने कहा, खुश हो जाओ, शाम फतह होने वाला है, शाम के खजाने में अपनी आंखों से इस वक्त देख रहा हूं। दूसरी जर्ब लगाई, रोशनी निकली। कहा, खुश हो जाओ, फारिस फतह होने वाला है, फारिस के खजाने और फारिस की ममलकत को मैं अपनी आंखों से देख रहा हूं। तीसरी जर्ब लगाई, चट्टान के और टुकड़े हुए, रोशनी निकली। कहा, खुश हो जाओ, यमन फतह होने वाला है। अल्लाहु अकबर।
भुखमरी का ये आलम है, कहत साली का ये आलम है कि सहाबा अपने पेट पर पत्थर बांधे हुए हैं, पेट पे पत्थर बांध के सुभान अल्लाह इतना मुश्किल तरीन काम कर रहे हैं, अरब की संगलाख जमीन में खुदाई कर रहे हैं, खंदकें बना रहे हैं, गड़े खोद रहे हैं, इतना मुश्किल तरीन काम, और वही इलाही अल्लाह अकबर रोशन मुस्तकबिल की बशारतें सुना रही है। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को रोशन मुस्तकबिल के सच्चे ख्वाब दिखा रहे हैं कि ये मुश्किलें, ये मुश्किल वक्त, ये मुश्किल घड़ियां टल जाएंगी और रोशन मुस्तकबिल बहुत जल्द आने वाला है। फारिस तुम्हारे ज़ेर इक्तदार होने वाला है, शाम तुम्हारे ज़ेर इक्तदार होने वाला है, यमन तुम्हारे ज़ेर इक्तदार होने वाला है। ये एक मिसाल नहीं, कई मिसालें आप देखिए। हजरत खब्बाब बिन अरत रजी अल्लाह अन्हु जब मुशरिकी ने मक्का के जुल्म सितम की शिकायत लेकर प्यारे नबी की खिदमत में हाजिर हुए, यहां भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से सबक मिलता है। आपने कहा खब्बाब इतना जल्द बेसब्रे हो गए, हालात के आगे हथियार डाल दिए, सब्र करो सब्र करो, हालांकि अभी तुम्हारे हालात उतने कठिन नहीं हुए हैं जैसे कठिन मराहिल से तुमसे पहले गुजरे लोगों को गुजरना पड़ा है। फिर उस वक्त आपने फरमाया था इस मुश्किल घड़ी में, इस किस्म पुरसी के आलम में, इस कमजोरी के मरहले में आपने कहा कि अमन के ऐसे अयाम आने वाले हैं जब सना से हजरत मौत तक एक औरत अकेली और तन्हा सफर करेगी और उसे अल्लाह के सिवा किसी का खौफ नहीं होगा। सीरत नबवी का गहराई से आप मुताला कीजिए, दसियों ऐसी मिसालें मिलती हैं कि मुश्किल हालात में जब हम घिरते हैं हालात का रोना रोना नहीं है, हालात की वजह से हालात के सामने सिपर डालना नहीं है, हालात के सामने शिकस्त खाना नहीं है, उन्हीं मुश्किल हालात में मुस्तकबिल के ख्वाब देखने हैं और इंशाअल्लाह ताला ये ख्वाब बहुत जल्द शर्मिंदा ताबीर होकर उम्मीदों का सूरज, उम्मीदों की सुबह जरूर तुलू होकर रहेगा। लेकिन उम्मीद की ये सुबह, उम्मीद का ये सूरज कब तुलू होगा और ये ख्वाब कब जो है शर्मिंदा ताबीर होंगे, जो ख्वाब हम देखेंगे उसके लिए इज्तिमाई तौर पर उम्मत को अल्लाह की तरफ रुजू करना पड़ेगा, किताबुल्लाह की तरफ रुजू करना पड़ेगा, कानून इलाही की तरफ रुजू करना पड़ेगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कौम बनू इस्राइल को ऐसे ही नाजुक तरीन हालात में सबक देते हुए फरमाया था या कौम इस्तईनु बिल्लाहि वस्बिरु इन्नल अर्ध लिल्लाह यूरिसुहा मन यशाउ मिन इबादी। ऐ मेरी कौम के लोगो, आज तुम फिरौन के जुल्म व सितम की चक्की में पिस रहे हो सही, लेकिन इस्तईनु बिल्लाह, अल्लाह से मदद मांगो, अल्लाह से मदद के तलबगार हो जाओ, वस्बिरु हालात का मुकाबला सब्र से करोगे तो क्या होगा, इन्नल अर्ध लिल्लाह, जमीन किसी इंसान की नहीं, किसी बशर की नहीं, जमीन अल्लाह की है, यूरिसुहा मन यशाउ मिन इबादिहि, वो अपने बंदों में से जिसे चाहता है जमीन का वारिस बनाता है, वल आकिबतु लिल मुत्तकीन, और हमेशा अंजाम मुत्तकियों के हक में हुआ है। मतलब ये हुआ अल्लाह से करीब होना है, अल्लाह से जुड़ना है, इतने करीब होना है कि उम्मत का इज्तिमाई किरदार तकवे का हो जाए और उम्मत के अफराद अल्लाह से डरने वाले मुत्तकी बन जाए, तो फिर इस जमीन में जहां भी जाओगे कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी। अल्लाह ने सूरह तलाक में फरमाया वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहु मखरजा, वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहु मखरजा, जो कोई अल्लाह से डरेगा, अल्लाह का तकवा अपनाएगा, अल्लाह हर मुश्किल से निकलने का कोई ना कोई रास्ता उसे पैदा करेगा, दिखाएगा। यह सिर्फ अफराद के लिए नहीं, मेरी और आपकी इंफरादी जिंदगी के लिए नहीं कानून, हमारी कौमी और इज्तिमाई जिंदगी के लिए भी यह कानून है कि अगर हमारी जिंदगी में तकवा होगा, उम्मत का इज्तिमाई किरदार अल्लाह से डरने और सिर्फ अल्लाह से डरने का होगा और अल्लाह के तकवे का होगा, अल्लाह हर मुश्किल से निकलने की सबील हमारे आगे पैदा करेगा, हर मुश्किल से निकलने के लिए रास्ते अल्लाह हमारे लिए हमवार करेगा। शर्त यह है कि हम उसके हो जाएं और मुत्तकी हो जाएं। हजरात मुल्क हिंदुस्तान में रोशन मुस्तकबिल के हवाले से अगर हम बात करें, रोशन मुस्तकबिल की मंसूबा बंदी कैसी हो, रोशन मुस्तकबिल के ख्वाब हम कैसे देखें, अपने मुस्तकबिल को रोशन बनाने के लिए हमें क्या करना चाहिए, बहुत सारे काम हैं जो हमें इस मुल्क में करने हैं, बहुत सारी हमारी जिम्मेदारियां हैं जिनका शूर हमें अपने अंदर पैदा करना है और एक मंसूबा बंद तरीके से इन कामों को पूरा करना है। सबसे पहली चीज जैसे बुनियादी शर्त तो हमने कह दी, अल्लाह से ताल्लुक, अल्लाह के हो जाना, ये मरकजी हल है हमारे मसाइल का।
और ये मरकजी रास्ता है मुश्किलात से निकलने का। उसके अलावा कुछ असबाब होते हैं, कुछ असबाब को अपनाने की ज़रूरत है, जिनमें सर फहरिस्त याद रखिए, अगर आप इस मुल्क के हिंदुस्तान में इज्जत और सरबुलंदी की ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं तो मेरे लिए, आपके लिए, उम्मत मुस्लिमा के लिए, मुस्लिम कौम के लिए ज़रूरी है कि हम अपने अंदर तालीम का शोर पैदा करें, तालीम में आगे बढ़ें। तो हमारी कौम में तालीमी बेदारी लाने की ज़रूरत है। अफसोस के साथ कहना पड़ता है, जिस कौम की तारीख का आगाज ही इक़्रा के लफ्ज़ से होता है, आज उसी कौम के सबसे ज़्यादा बच्चे ड्रॉप आउट होने वाले हैं। कहाँ चली गई इक़्रा की वो तारीख, इक़्रा का वो ऐलान, इक़्रा की वो निदा, इक़्रा का वो पैगाम, जिस पैगाम से प्यारे नबी के सर पे ताज नबूवत रखा गया और उसके बाद दुनिया भर में उलूम फ़नून का इनकलाब आ गया। और आज उसी किताब इक़्रा की हामिल कौम, उसी किताब इक़्रा के पढ़ने पढ़ाने वाले दुनिया में एक अनपढ़ कौम की हैसियत से जाने जाएं, ये कितने अफसोस की बात है। मुल्क हिंदुस्तान में तालीमी शरह अगर देखी जाए तो खून के आंसू रोने की बात है कि हमारी और आपकी तालीमी सूरत हाल यहाँ के जो एससी एसटी के तबकात हैं उनसे भी निचली है। हमारे बच्चे ड्रॉप आउट होने वालों में सर फहरिस्त हैं। ज़रूरत है पूरी कौम के अंदर तालीमी बेदारी पैदा करने की, पूरी कौम के अंदर तालीमी बेदारी पैदा करने की। हमारी सफ़ों में अच्छे अच्छे डॉक्टर्स होने चाहिए, हमारी सफ़ों में अच्छे अच्छे साइंटिस्ट होने चाहिए, हमारी सफ़ों में अच्छे अच्छे इंजीनियर्स होने चाहिए, हमारी सफ़ों में अच्छे अच्छे लॉयर्स होने चाहिए, हमारी अपनी अच्छी स्कूल्स होनी चाहिए, हमारे अपने अच्छे कॉलेजेस होने चाहिए। एक तालीमी तहरीक हमारी सफ़ों में होनी चाहिए, उम्मत मुस्लिमा के अंदर होनी चाहिए। याद रखिए, जो कौम भी अपनी काबिलियत और सलाहियत को लोहा इस ज़मीन पर मनवा लेती है, दुश्मन भी उसके आगे झुकने पर मजबूर होता है। जो कौम अपनी तालीमी काबिलियत का लोहा इस ज़मीन पर मनवा लेती है, उस कौम वो कौम इस ज़मीन में कहीं भी चली जाए वो सर उठाकर जिएगी, इज्जत और सरबुलंदी के साथ जिए। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का बहुत बड़ा सबक यही तो है, बहुत बड़े सबक हैं अहसनुल क़सस में, लेकिन यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का ये बहुत बड़ा सबक है, अपने अंदर कमाल पैदा कर लो, हुनर पैदा कर लो, उलूम फ़नून की ताकत अगर तुम्हारे हाथ में होगी, उलूम फ़नून की मशअल तुम्हारे हाथ में होगी, उलूम फ़नून की शमा तुम्हारे हाथ में होगी, तो दुनिया में जहां भी जाओगे तुम ही फतह याब होगे, कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी। कैसे? एक वक्त था यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र के कैद खाने में, मिस्र की जेल में, एक मुजरिम की हैसियत से डाले जाते हैं, बेगुनाह मुजरिम, अल्लाह अकबर, उनका जुर्म यही कि उन्होंने कोई जुर्म नहीं किया। मिस्र वालों ने, मिस्र की हुकूमत ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को जेल में डाला मुजरिम की हैसियत से। लेकिन देखो, बहुत जल्द वो दिन भी आया, यही यूसुफ उसी मिस्र के तख्त और ताज के मालिक हो गए, उसी मिस्र के फाइनेंस मिनिस्टर हो गए, उसी मिस्र के वजीर खजाना बन गए और पूरे मिस्र को संभाला इन्नी हफीजुन अलीम कहकर। कैसे मुमकिन हुआ? मिस्र की जेल से निकलकर, मिस्र के कैद खाने से निकलकर उसी मिस्र के तख्त और ताज के मालिक बने, कैसे मुमकिन हुआ? ये इल्म की ताकत थी, ये तालीम की ताकत थी। अल्लाह ने ताबीर रुया का इल्म अदा किया था। बादशाह मिस्र ने ख्वाब देखा, एक तो ख्वाब की ताबीर बताई कि ख्वाब बता रहे कि कहत साली आने वाली है, और दूसरे इल्मे ज़िराअत के जो उसूल यूसुफ अलैहिस्सलाम को मालूम थे, जिन उसूलों की रोशनी में मिस्र की हुकूमत को मिस्र यूसुफ अलैहिस्सलाम ने मशवरा दिया, ये जो कहत साली आने वाली है उसका मुकाबला करना हो ये तदबीर अपनाओ। सूरह यूसुफ पढ़िए आप सब, ये तदबीर अपनाओ। قال تزرعون سبع سنين دابا فما حصدتم فذروه في سنبله, कहा कि एक ये 7 साल खूब पैदावार होगी तो जितना जमा कर सकते हो, स्टोर कर सकते हो, स्टोर करके रखो। और ये तरीका भी बता दिया, गल्ले को महफूज तरीके से स्टोर करके रखना है तो गल्ले और अनाज को बालियों से ना निकालो, बालियों समेत गल्ले को रखो, महफूज रहेगा। और हुकूमत मिस्र ने उनके बताए हुए फार्मूले पर अमल किया तो जो कहत साली आई तो बड़ी कामयाबी से कहत साली का मुकाबला हुकूमत मिस्र ने किया। और इसी चीज ने बादशाह मिस्र की आंखें खोली। बादशाह मिस्र ने कहा, इतना बाकमाल शख्स और ऐसी बाकमाल शख्सियत, ऐसी काबिलियत वाली शख्सियत,
उसे हमने जेल में रखा है, और ऐसी शख्सियत का हक तो यह है कि वो मेरे दरबार में रहे। दरबारियों जाओ बुला लाओ उस यूसुफ को जिसने इतने बड़े बहरान से निकलने की ये सबील और तदबीर हमें बताई है, जाओ निकाल लाओ उस यूसुफ को। कैद खाने से लाए गए और मिस्र के तख्त व ताज पे सरफराज किए गए। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जिंदगी पैगाम देती है, सबक देती है कि उलूम और फनून की मशाल जिस कौम के हाथ में होगी वही कौम इस दुनिया में कामयाब होगी। तो मोहतरम भाइयों, तालीम के मैदान में सही मंसूबा बंदी की जरूरत है, तालीम के मैदान में सही प्लानिंग की जरूरत है। तालीमी मैदान में आप मैं सिर्फ यानी कि अपने बच्चों की फिक्र करें, अपने बच्चों को पढ़ाने की फिक्र करें, कौम के हर बच्चे की तालीम की फिक्र करें। कौम का कोई भी बच्चा स्कूल गए बगैर गली में खेलता हुआ नजर आए, मुझे दर्द होना चाहिए, आपको दर्द होना चाहिए, हर फर्द को दर्द होना चाहिए। जब तालीम का ऐसा शोर कौम में आएगा, जब हम सिर्फ अपने नहीं कौम का हर फर्द कौम के हर बच्चे की फिक्र करने लगेगा, पढ़ाने लिखाने की कोशिश करेगा, तो वल्लाह कहता हूं इज्जत सरबलंदी हमारा नसीब है, हमारा मुकद्दर है, हमारा हक है, और दुनिया की कोई ताकत इज्जत और सरबलंदी को हमसे छीन नहीं सकती। तालीम बहुत जरूरत। अच्छा, तालीमी मैदान में आगे बढ़ेंगे तो क्या होगा? काबिलियतें पैदा होंगी, सलाहियतें पैदा होंगी तो क्या होगा? दुनिया में हम देने वाले बनकर जिएंगे। आज क्या हो गया, मुसलमान सिर्फ लेने वाला है, लेने वाला। दुनिया ने हमेशा से उनकी इज्जत की है जो दुनिया में देने वाले बन के जीते हैं। इस मुल्क का माजी ये बताता है, इस मुल्क के माजी में हम इस मुल्क को देने वाले थे, हमने इस मुल्क को बहुत कुछ दिया है, बहुत कुछ दिया है। आज भी जरूरत है, माजी में जो रोल हमने अदा किया आज भी वो रोल अदा करें। इस मुल्क को, इस जमीन को हमसे कुछ मिलना चाहिए, देने वाले बनकर जिए। हमारी काबिलियतों से, हमारी सलाहियतों से, हमारी लियाकत से, हमारी इस्तेदाद से कौम को इजादात मिले, आसानियां मिले, यहां की तरक्की में हमारा किरदार हो, यहां की कामयाबी में हमारा किरदार हो, यहां की नेकनामी में हमारा किरदार हो। याद रखिए, आप देने वाले बनकर जिएंगे, दुश्मन भी आपके आगे झुकने पर मजबूर हो जाएगा। इकबाल ने कहा, जो आलम ईजाद में है साहेब ईजाद, जो आलम ईजाद में है साहेब ईजाद, हर दौर में करता है तवाफ उसका जमाना। आलम ईजाद में हम जी रहे हैं तो साहेब ईजाद भी होना है। दुनिया को बताओ कि हमारी ईजादात क्या हैं, हमने क्या क्या चीजें ईजाद की हैं, दुनिया को बताओ, दुनिया को दो, और दोगे तो क्या होगा, जमाना आपके गिर्द घूमेगा। जो हर दौर में करता है तवाफ उसका जमाना, जो आलम ईजाद में है साहेब ईजाद। दूसरी चीज मोहतरम भाइयों, जिसकी बहुत बुनियादी जरूरत है मुसलमानों को, वो है हमारी सफों में इत्तेहाद। हिंदुस्तान में हम एक माइनॉरिटी की हैसियत से जीते हैं, एक अकलियत की हैसियत से जीते हैं। हमारे लिए और आपके लिए जरूरी है, हम पहले ही एक अकलियत हैं, इस अकलियत की सफों में इत्तेहाद होना चाहिए, इत्तेफाक होना चाहिए, कुर्बतें होनी चाहिए। इत्तेहाद एक ताकत है। आप तारीख पढ़ो, प्यारे नबी की सीरत पढ़ो, प्यारे नबी उस कौम के पास भेजे गए जो दुनिया की सबसे ज्यादा लड़ने फिरने वाली कौम थी, दुनिया की सबसे ज्यादा जंगजू कौम थी। अरबों को लड़ने के लिए थोड़ा सा बहाना चाहिए था। दुनिया की उस कौम के पास आप भेजे गए जो कबाइल में बटी हुई कौम थी, लेकिन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलिमे तौहीद के झंडे तले, इस्लाम के झंडे तले उस कौम अरब को जब मुत्तहिद कर दिया, वो सब अपने अपने मफादात को भुलाकर एक इस्लाम कलिमे तौहीद के झंडे तले जब जमा हो गए, तो दुनिया ने देखा कि यही कौम अरब दुनिया की इनकलाबी कौम बन गई। अल्लाह ने कहा, वज़कुरू إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا। اے لوگو, اے عرب کے لوگو, یاد کرو ان ایام کو, اس زمانے کو جب تم ایک دوسرے کے دشمن تھے, ایک قبیلہ دوسرے قبیلے کا دشمن, ایک برادری دوسری برادری کی دشمن, ایک کنبہ دوسرے کنبے کا دشمن, ایک علاقہ دوسرے علاقے کا دشمن, ایک بستی دوسری بستی کی دشمن۔ فألف بين قلوبكم, یہ اللہ ہے جس نے تمہارے دلوں میں الفت پیدا کی۔ اور یہ ایسی الفت تھی, یہ اتنا نامممکن کام تھا کہ پیارے نبی سے قرآن نے کہا, لو انفقت ما فی الارض جمیعا ما الفت بین قلوبهم۔ عربوں کے درمیان اتنی نفرتیں تھیں, اتنی دشمنیاں تھیں, اتنی دوریاں تھیں۔ اے پیغمبر, اگر اللہ کی توفیق شامل حال نہ ہوتی, زمین کے خزانے بھی آپ خرچ کر لیتے, کبھی انہیں ایک اور متحد نہیں کر سکتے تھے آپ۔
ولكن الله الف بينهم, اللہ نے ان کے دلوں میں الفت پیدا کی. کلمہ توحید اور اسلام کے جھنڈے تلے وہ جب جمع ہو گئے, یہی لڑنے پھرنے والے لوگ ایک قوم کی حیثیت اختیار کر کے دنیا کی انقلابی قوم بن گئے. آج اسی اتحاد کی ضرورت ہے. ہم سب اپنے اپنے ذاتی مفادات کو بھلا کر, ذاتی مفادات سے بالا تور ہو کر, محض اپنی اجتماعی اور اسلام کے مفاد کے لیے ایک ہو جائیں, ایک ہو جائیں. اور یہی چیز ہے جو ہمارے روشن مستقبل کی ضامن ہو سکتی ہے. آج ایسا ماحول ہے, ہمیشہ لڑتے رہنا, بھڑتے رہنا, جو قوم جس قوم کی صفوں میں انتشار ہوگا, جو قوم مختلف ٹولیوں میں بٹی ہوگی, جس قوم میں فرقہ بندی کا ماحول ہوگا, اس قوم کو برباد کرنے کے لیے کسی خارجی اور بیرونی دشمن کی ضرورت نہیں ہوتی. وہ قوم خود آپس میں لڑ لڑ کر برباد ہو جائے گی, تباہ ہو جائے گی, ہلاک ہو جائے گی. اس قوم کی بربادی کے لیے کسی بیرونی دشمن کی ضرورت نہیں ہوتی. اسی لیے ایک ہو جاؤ. اللہ نے کہا وَاطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا, کہا کہ اللہ کی اطاعت کرو, رسول اللہ کی اطاعت کرو. ولا تنازعوا, آپس میں لڑو مت, جھگڑے کرو مت, اختلاف کرو مت. فتفشلوا, کمزور پڑ جاؤ گے, ناکام ہو جاؤ گے. وتذهب ريحكم, اور تمہارے اختلافات کا دشمن فائدہ اٹھائے گا, تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی. اور یہی ہو رہا ہے ہمارے ساتھ. ہماری صفوں میں اتحاد کی ضرورت ہے, اور یہ اتحاد اس وقت تک قائم نہیں ہو سکتا جب تک کہ ہم ذاتی مفادات سے اونچے اٹھ کر نہ سوچیں. میں اپنے مفاد کا سوچوں, آپ اپنے مفاد کا سوچیں گے تو پھر کبھی ہماری صفوں میں اتحاد قائم نہیں ہو سکتا ہے. اور حضرات, ایک اور ضروری کام جو روشن مستقبل کے لیے اس ملک میں کرنا, وہ یہ ہے کہ ہندوستان ایک کثیر المذاہب ملک ہے. یہاں بہت سارے مذاہب کے ماننے والے پائے جاتے ہیں. یہاں ہندو ہیں, یہاں کرسچن ہیں, یہاں جین ہیں, یہاں سکھ ہیں, یہاں بدھسٹ ہیں. کثیر المذاہب ملک ہے یہ. ہمارے لیے اور آپ کے لیے ضروری ہے کہ یہ جو دوسرے مذاہب کے لوگ ہیں ان سے مثبت تعلقات کو پروان, مثبت تعلقات قائم کریں اور مثبت تعلقات کو پروان چڑھانے کی کوشش کریں. دشمنی کا ماحول, نفرتوں کا ماحول, لڑائی جھگڑے کا ماحول جو یہاں کے فرقہ پرست پیدا کرنا چاہتے ہیں اور ہم انہیں موقع بھی دے دیتے ہیں, یہ ہمارے لیے یاد رکھیے بہت نقصان دہ ہے, بہت نقصان دہ ہے. ضروری ہے ہمارے لیے اور آپ کے لیے کہ جس طرح مدینہ جانے کے بعد پیارے نبی نے مدینہ کی زندگی کو پرامن بنانے کے لیے یہود مدینہ کے ساتھ صلح کی تھی, مفاہمت کی تھی, میثاق مدینہ تیار کیا تھا کہ مدینہ کی زندگی کو پرامن بنائیں گے, اسی حکمت عملی اور اسی سنت نبوی کو اپنا کر یہاں کے جو دوسرے مذاہب کے لوگ ہیں ان سے مثبت تعلقات قائم کرتے ہوئے اپنے اخلاق و کردار سے انہیں متاثر کرنے کی کوشش کرنا ہے. اور اسلام کے تعلق سے جو غلط فہمیاں ان کے ذہنوں میں پائی جاتی ہیں ان غلط فہمیوں کو دور کرنے کی ضرورت ہے. آخری بات جسے بتا کر میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں, یاد رکھیے فرقہ پرستی کا ماحول اس وقت پورے ملک میں ہے. فرقہ پرست ذہن اس ملک میں فرقہ پرستی کا زہر گھول رہے ہیں, اور اس وجہ سے اس ملک میں بار بار کوششیں ہوئی ہیں, ہو رہی ہیں, ہوں گی. کون سی کوششیں؟ ہمیں چھیڑنے کی, ہمیں بھڑکانے کی, ہمارے مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچانے کی, ہمارے مذہبی جذبات کو مجروح کرنے کی کوششیں ہوں گی اور ہوتی رہیں گی. کبھی اسلام کو کوئی الزام دیا جائے گا, کبھی پیغمبر اسلام کو کوئی طعنہ دیا جائے گا. بہت ضروری ہے ان حالات کا مقابلہ ہم صبر سے کریں, دور اندیشی سے کریں, قوت برداشت سے کریں, تحمل سے کریں. وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا, قرآن کہتا ہے مشرکین سے اور اہل کتاب سے تمہیں بہت تکلیف دہ باتیں سننی پڑیں گی, بہت تکلیف دینے والی باتیں وہ کریں گے. تمہیں کرنا کیا ہے؟ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا, صبر کا دامن تھامو گے, تقوی کا دامن تھامو گے, ان کی مکاری تمہارا کچھ بگاڑ نہیں سکے گی. حضرات, افسوس یہ ہے ایسے جب بھی حالات آتے ہیں ہم ان حالات کا مقابلہ صبر و تحمل سے کرنے کے بجائے جوش اور جذباتیت سے کرتے ہیں. اور رد عمل اور ریاکشن کی یہ نفسیات ایسی ہیں جس نے ہمیشہ ہمارا نقصان کیا ہے, دشمن کا نہیں. آپ زیادہ دور نہ جائیں, ہمارے شہر کے ڈی جے حلی میں پچھلے دنوں جو کچھ ہوا,
एक गुस्ताख मिजाज शैतान ने प्यारे नबी की शान में बहुत बड़ी गुस्ताखी की। चाहिए तो ये था कि हम कानून के दायरे में रहकर कानून की रोशनी में उसकी गिरफ्त करते और कानून के दरबार में उसका मुहाकमा करते। आखिरत तो आने वाली है ही। हमने क्या किया? जोश में आ गए, जज्बे में आ गए। हमारे खुलूस में शक नहीं, हमारी मोहब्बत में शक नहीं अल्लाह और उसके रसूल से, लेकिन काम कैसे किया जाता है, कब क्या कदम उठाना चाहिए, इस शूर की कमी थी। हमने कानून को हाथ में ले लिया, हमने पुलिस स्टेशन जला डाले। नतीजे में असल जुर्म तो कहीं छुप गया, असल मुजरिम तो छोटा हो गया, सबसे बड़े मुजरिम हम हो गए। और आज 300 से 400 नौजवानों की जवानियां दांव पर लगी हुई है, 300 से 400 नौजवानों की जवानियां दांव पर लगी हैं। और ये लोग चाहते यही हैं, ये भड़काते इसीलिए हैं कि मुसलमान कौम जज्बाती कौम है। एक जुमला चा काफी है इस कौम को भड़काने के लिए। ये भड़काते हैं और फिर हम वो काम कर जाते हैं जो कि वो चाहते हैं। इसलिए याद रखिए, मेरी आप सबसे अपील है, कभी कानून को अपने हाथ में ना लें, कभी कानून को अपने हाथ में ना लें और अमन में खलल डालने वाला कोई काम ना करें। इस मुल्क के अमन में, हमारे मुआशरे के अमन में खलल डालने वाला कोई भी शख्स हो, वो किसी भी मजहब से ताल्लुक रखता हो, अगर वो अमन में खिलवाड़ कर रहा है उसका हाथ पकड़ो, रोको। अगर रुकना नहीं है तो जिम्मेदारों को बताओ। याद रखिए, ये दूरंदेशी बहुत जरूरी है, समझदारी बहुत जरूरी है, सब्र बहुत जरूरी है, ये तहम्मुल बहुत जरूरी है। वरना इसी जज्बातियत के साथ हम जिंदगी गुजारते रहेंगे तो हमारे नुकसान के सिवा हम और कुछ नहीं कर पाएंगे। और दुश्मन हम पर हंसेगा नहीं बल्कि हम पर कह कहे लगाएगा। रब्बुल इज्जत से दुआ है कि परवरदिगार आलम मुझ कहने वाले को और आप सभी सुनने वालों को पूरी दूरंदेशी के साथ, समझदारी के साथ, बसीरत के साथ, ईमान व अमल के साथ, अकीदे तौहीद पर इस्तिकामत के साथ इस मुल्क में ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। बारकल्लाह बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरआन अल अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिमा फीही मिन अल आयाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम रब्बुन हलीम।